Good morning, friends. In today's lecture, we are going to deal with a topic of opposed to public policy. In the previous lecture, we have studied about a legality of the object and a consideration. I told you that कि consideration and object का lawful होना बहुत ज़रूरी है in order to call a contract a valid contract as per section 10. Legality of object or a consideration में one of the important element is the activity should not be opposed to public policy. In today's lecture, we are going to understand the meaning of opposed to public policy and the transaction which falls under this particular topic. So let's start. Refer to your screen. I told you that के opposed to public policy का meaning ये है कि any activity which is against the society, against the community as a whole, तो उसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और उससे related अगर आप कोई भी agreement करते हो तो वो valid नहीं माना जाएगा. तो what is the meaning? Refer to your screen. Opposed to public policy, it is rather an elastic term and its connotation may vary with the social structure of a state. Public policy is that principle of the law which holds that no person can lawfully do that which is injurious to the public or is against the interests of the society or the state, that is against the country or against the state or a community in which you are living. तो ऐसी कोई भी एक्टिविटी आप नहीं कर सकते हो, अगर करते हो तो उसे माना जाएगा अपोज टू पब्लिक पॉलिसी. और इसके दायरे में कौन कौन सी चीजें आती है वो आज अपना क्रक्स है, टॉपिक ऑफ स्टडी. ब्रॉडली स्पीकिंग, एन एग्रीमेंट विच टेंड्स टू प्रमोट अ करप्शन और इनजस्टिस और इमोरलिटी इज सेड टू बी अपोज टू पब्लिक पॉलिसी. एंड पब्लिक पॉलिसी हैज बीन डिस्क्राइब्ड एज अनरूली हॉर्स विच इफ नॉट प्रॉपरली ब्रिडल may carry its rider he knows not where. ये मैंने आपको previous lecture में explain किया था कि हर एक बंदे का act और character control करना by law ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप control नहीं करते हो तो वो किस तरीके से behave करेगा और वो कितना नुकसानदायक होगा, कितने लोगों को नुकसान पहुँचाएगा, इसका पता नहीं. इसीलिए हर एक person के character और activity को by law कंट्रोल करना मैंडेटरी है, नहीं तो वो कुछ भी काम कर सकता है जो इवन इट इज इलीगल. सो दीज आर सम ऑफ द एक्टिविटीज विच आर रिगार्डेड एज अपोज टू पब्लिक पॉलिसी. दीज आर सम ऑफ द थिंग्स विच वी आर गोइंग टू रिफर टूडे. अपोज टू पब्लिक पॉलिसी में क्या क्या आता है देखिए. ट्रेडिंग विथ एलन एनिमी, स्टिफलिंग प्रोसिक्यूशन, मेंटेनेंस एंड चैम्पार्टी, मैरिज ब्रोकरेज कॉन्ट्रैक्ट, agreement creating monopolies, sale of public offices, interest opposed to duty, traffic in public offices. Now sale of public office and traffic in public office is almost similar. And last one is interfering with the course of justice. तो इसको डिटेल में वन बाय वन वी आर गोइंग टू रिफर एंड विल ट्राई टू अंडरस्टैंड द टर्म्स विच फॉल अंडर दिस पर्टिकुलर कैटेगरी. नाउ व्हाट इट हैज बीन सेड. On the basis of decided cases on the subject, the following agreement have been held by court to be against the public policy. Now these are the activities which are regarded as opposed to public policies. Now what are those things? One by one we will refer. First one is a trading with an alien enemy. Now I hope you remember this topic. This we have already covered under one of the unit. Competency of the party, उसमें last था कि a person disqualified by the court of law, उसमें one of the things था कि trading with alien enemy. Now, what do you understand by trading with alien enemy? Trade, you understand what is a trade, business. And alien का meaning है foreigner और enemy याने किसी particular country के साथ अपने country का अगर कोई war चालू है और उस country के किसी पर्सन के साथ अगर आप कोई ट्रेड करते हो तो देन इट इज कॉल्ड एज ट्रेडिंग विथ एलन एनिमी. तो आप किसी भी कंट्री के साथ जो अगर आपका वॉर चालू है और उस कंट्री के सिटीजन के साथ अगर आप कोई ट्रेड करते हो तो वो माना जाएगा अपोज टू पब्लिक पॉलिसी. आप ऐसा नहीं कर सकते हो.
इट विल बी एनी एग्रीमेंट विथ एन एलन एनिमी विल बी कॉल्ड एज अपोज टू पब्लिक पॉलिसी एंड विल बी वॉइड, इट कैन नॉट बी इन्फोर्स इन द इंडियन कोर्ट ऑफ लॉ। अगर आपको उनके साथ बिजनेस करना है तो यू विल हैव टू ऑब्टेन अ परमिशन ऑफ द गवर्नमेंट। हावेवर अगर कोई पर्टिकुलर ट्रेड वॉर से पहले चालू है तो ड्यूरिंग द वॉर दिस पर्टिकुलर ट्रेड विल हेल्ड इन सस्पेंशन, वो सस्पेंड किया जाएगा और वॉर कंप्लीट होने के बाद आप चाहे तो उसको कंटिन्यू कर सकते हैं या वॉट एवर यू वॉन्ट यू कैन डू दैट, बट ड्यूरिंग वॉर यू कैन नॉट कैरी ऑन एनी ट्रेड विथ एन एलन एनिमी। नाउ हु इज एन एलन एनिमी? एलन फॉरेनर एनिमी, जिस पर्टिकुलर कंट्री के साथ आपका वॉर चालू है। इट शुड नॉट बी कोल्ड वॉर, इट शुड बी एन एक्चुअल वॉर। जैसे कि नाउ यू कॉल इट एज अ पाकिस्तान, तो पाकिस्तान के साथ आपके कोल्ड वॉर चालू है, एक्चुअल वॉर नहीं है। लेकिन जब अगर एक्चुअल वॉर, आर्मी टू आर्मी अगर वॉर चालू है, उस दौरान अगर आप कोई बिजनेस करते हो तो वो बिजनेस को, अगर उस बिजनेस में कोई डिस्प्यूट आ जाता है तो फिर आप उस डिस्प्यूट को विद द हेल्प ऑफ इंडियन कोर्ट आप सॉल्व नहीं कर सकते, क्योंकि वो ऑलरेडी आपको बता दिया गया है कि आपको बिजनेस ड्यूरिंग वॉर नहीं करना है, करते हो तो दैट विल बी रिगार्डेड अपोज टू पब्लिक पॉलिसी। नाउ चाइना के साथ अपना कोल्ड वॉर चालू है, एक्चुअल वॉर नहीं है, लेकिन अब जब एक्चुअल वॉर चालू होगा तो विद चाइना यू कैन नॉट कैरी ऑन एनी काइंड ऑफ ए ट्रेड, अगर करते हो तो दैट विल बी कॉल्ड एज अ ट्रेडिंग विद एलन एनिमी। नाउ व्हाट इट हैज बीन गिवन, इट इज नाउ फुल्ली एस्टैब्लिश्ड दैट ट्रेडिंग विद एन एलन एनिमी दैट इज अ सिटीजन ऑफ अदर कंट्री एट वॉर विद द स्टेट, विद द स्टेट मीन्स अवर कंट्री, इज अगेंस्ट द पब्लिक पॉलिसी इन सो फार एज इट टेंड्स टू एट द इकोनॉमी ऑफ द एनिमी कंट्री। Such agreement are therefore illegal unless made with a special permission of the government. Any agreement made during peace time would be suspended automatically during war and cannot be carried on further until hostilities, that is war, come to an end. Yani during war you cannot continue with this particular act. Kyun aisa bola gaya hai? कि जिस कंट्री के साथ अगर आपका वॉर चालू है तो आप उस कंट्री के इकोनॉमी को बढ़ावा नहीं दे सकते, यानी अगर आप उनके साथ बिजनेस कर रहे हो तो उनकी इकोनॉमी बढ़, यानी वहाँ आर्मी बॉर्डर पे लड़ रही है और आप उनकी इकोनॉमी को सपोर्ट कर रहे हो तो ऐसा नहीं चलेगा। जैसे कि अभी यू हैव सीन ड्यूरिंग दिस लॉकडाउन इट्सेल्फ, यू हैव सीन दैट कि चाइना के साथ अपने कितने डिस्प्यूट अराइज हुए और इंडियन गवर्नमेंट ने उनके बहुत सारे एप्स जो है वो डिसकंटिन्यू कर दिया है, बैन कर दिया है। क्यों ऐसा कर दिया है? क्योंकि उनको एक आर्थिक सपोर्ट जो उन एप्स के थ्रू मिल रहा था, फाइनेंशियल सपोर्ट जो उनको इन एप्स के थ्रू मिल रहा था, वो एप्स बंद करने के वजह से, वन ऑफ द फेमस ऐप वॉज अ टिकटॉक, तो वो सब एप्स को क्लोज बैन करने के वजह से व्हाट इज एन ऑब्जेक्टिव ऑफ द गवर्नमेंट के उनको फाइनेंशियल सपोर्ट जो अपने कंट्री से मिल रहा था वो निकल जाए और उनको फाइनेंशियल सपोर्ट ना हो, तो दिस इज एन ऑब्जेक्टिव। तो अपोज टू पब्लिक पॉलिसी में पहला क्या बोला गया है कि जिस कंट्री के साथ आपके कंट्री का वॉर चालू है तो उस कंट्री के सिटीजन के साथ आप कोई भी बिजनेस नहीं कर सकते हो। सेकेंड इज एग्रीमेंट इंटरफियरिंग, एग्रीमेंट इंटरफियरिंग विद द कोर्स ऑफ जस्टिस, एग्रीमेंट इंटरफियरिंग विद द कोर्स ऑफ जस्टिस, यानी कि अगर आप, अपन बोलते हैं ना कि आप कानून के बीच में मत आओ, तो डेट इज कॉल एज एन इंटरफियरिंग। तो आप किसी जज को, किसी पुलिस वाले को आप ब्राइब देते हो और उस पर्टिकुलर पर्सन को आप उसका डिसीजन आपके फेवर में लेने की कोशिश करते हो। जैसे कि जज को आप ब्राइब दे रहे हो एंड यू वांट टू ऑब्टेन अ डिसीजन इन योर फेवर, तो दिस इज कॉल्ड एज इंटरफियरिंग विद द कोर्स ऑफ जस्टिस। इसको मान्यता नहीं है, ये इल्लीगल माना गया है, अनलॉफुल माना गया है, इसे अपोज टू पब्लिक पॉलिसी बोला गया है। और अगर आप जज को पैसा खिला के कोई जजमेंट आपके फेवर में लेते हो तो ऐसा नहीं चलेगा, बराबर। व्हाट इट हैज बीन सेड, एन एग्रीमेंट द ऑब्जेक्ट ऑफ विच इज टू इंटरफियर विद द कोर्स ऑफ जस्टिस, एग्जाम्पल एन एग्रीमेंट टू इन्फ्लुएंस अ जज टू इंड्यूस हिम टू डिसाइड द केस इन पार्टीज फेवर,
पार्टीज फेवर, यानी जो पैसा खिला रहा है, इज ऑब्वियसली अपोज टू पब्लिक पॉलिसी एंड इज वॉइड, बट एन एग्रीमेंट टू रिफर प्रेजेंट और फ्यूचर डिस्प्यूट टू आर्बिट्रेशन इज अ वैलिड एग्रीमेंट. बट एन एग्रीमेंट टू रिफर प्रेजेंट एंड फ्यूचर डिस्प्यूट टू आर्बिट्रेशन का मीनिंग क्या है कि अगर कोई डिस्प्यूट होता है तो विल गो टू आर्बिट्रेटर बट विल नॉट गो टू द कोर्ट. तो दिस इज अ वैलिड एग्रीमेंट, यानी आप यहां पे इंटरफियरिंग विद द कोर्स ऑफ जस्टिस नहीं बोल सकते. यानी आप बोल रहे हो कि आपके और मेरे बीच में अगर डिस्प्यूट होता है तो अपन कोर्ट में नहीं जाएंगे बट वील गो टू अर आर्बिट्रेटर. आर्बिट्रेटर इज अ पर्सन अपॉइंटेड हु हैज पास एन एग्जामिनेशन ऑफ आर्बिट्रेटर एंड हु इज एंटाइटल्ड टू सॉल्व योर डिस्प्यूट टेकिंग हिज फीस. आप उनको फीस, वो बायस पर्सन नहीं रहता है, वो जो रहता है ना आपके ना मेरे पहचान का रहेगा. विल गो टू दैट पर्टिकुलर पर्सन एंड विल ट्राई टू सॉल्व अवर डिस्प्यूट विद द हेल्प ऑफ दिस आर्बिट्रेटर. जैसे कि घर में होता है कि बच्चों में अगर झगड़ा होता है तो माँ इंटरफियर करती है एंड ही ट्राई टू सॉल्व दैट डिस्प्यूट. तो इन द सिमिलर मैनर बिजनेस में अगर कोई डिस्प्यूट होता है तो यू गो टू दिस माँ, और यू कैन कॉल इट एज एन आर्बिट्रेटर हु ट्राई टू सॉल्व योर डिस्प्यूट. तो दिस कैनॉट बी कॉल एज एन अपोज एन इंटरफेयरिंग विद द कोर्स ऑफ जस्टिस, बिकॉज इंडिया में आपको पता है कि कोर्ट में अगर आप जाते हो तो वो केस सालों साल चलता है. तो सम ऑफ द पीपल अवॉइड डूइंग दैट. इन पार्टनरशिप जनरली इट इज रिटन दैट कि इफ एनी डिस्प्यूट अराइजेज विल गो टू एन आर्बिट्रेटर. तो दिस काइंड ऑफ एन एक्ट विच यू डिसाइड के कोर्ट में नहीं जाना है लेकिन आर्बिट्रेटर के पास जाना है तो इट विल बी अ वैलिड एग्रीमेंट. लेकिन अगर आप किसी को कोर्ट में जाने से रोकते हो कि आप नहीं जा सकते हो तो दैट इज एन स्टिफल प्रोसिक्यूशन, वैसा आप नहीं कर सकते हो. लेकिन इस केस में ऐसा अगर है कि कोर्ट में नहीं जाएंगे बल्कि आर्बिट्रेटर के पास जाएंगे तो सच काइंड ऑफ एन एग्रीमेंट विल बी कॉल्ड एज अ वैलिड एग्रीमेंट. व्हाट इज एन एग्जाम्पल दे हैव गिवन. ए एग्रीज टू रिवॉर्ड बी इफ ही abstain from being a witness in a suit against A is void. यानी किसी को पैसा खिला के आप बोल रहे हो कि आपको कोर्ट में मेरे खिलाफ एविडेंस नहीं देना है, आपको विटनेस नहीं बनना है, या पैसा खिला के आप बोल रहे हो कि आप मेरे बिहाफ पे गवाही दो, मेरे फेवर में गवाही दो, या फिर आप मत आओ मेरे फेवर में, आप गवाही नहीं दे रहे हो तो ये पैसा लो और कोर्ट में ही मत आओ. तो ऐसे एग्रीमेंट को आप बोलोगे इंटरफेयरिंग विद द कोर्स ऑफ जस्टिस, इट विल बी रिगार्डेड एज अपोज टू पब्लिक पॉलिसी. बट एन एग्रीमेंट टू पे फॉर अ होली मैन फॉर प्रेयर्स फॉर द सक्सेस ऑफ ए सूट इज वैलिड. व्हाट इज इट कि आप जनरली बोलते हैं अपन किसी बाबा के पास जाते हैं या किसी मौला के पास जाते हैं और अपन उनको कोई एक गिफ्ट देते हैं या उनको एक दक्षिणा देते हैं, वी आस्क्ड हिम टू प्रे फॉर अस के दक्षिणा लो और आप हमारे लिए प्रे करो कि हम ये केस जीते. तो सच एग्रीमेंट इज अ वैलिड, इट कैन नॉट बी कॉल्ड एज अ इंटरफेयरिंग विद द कोर्स ऑफ जस्टिस. नेक्स्ट इज एग्रीमेंट फॉर स्टिफलिंग क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन. स्टिफलिंग क्रिमिनल, स्टिफल प्रोसिक्यूशन का मीनिंग क्या है कि आपस में ही आपने सुलझा लिया और आप कोर्ट में नहीं जा रहे हो. तो दो चीजें यहाँ पे आती है कि आपस में आप कौन सी चीज को सुलझा सकते हो और कौन सी चीज को नहीं सुलझा सकते हो. अगर कोई पर्टिकुलर क्रिमिनल एक्ट है और उस चीज को अगर आप आपस में सुलझा रहे हो तो वो वैलिड नहीं माना जाएगा. जैसे कि अगर मैंने सपोज किसी का मर्डर होते हुए, एक्स ने वाई का मर्डर किया और मैंने उसे देख लिया और मैं यहाँ पे मिस्टर एक्स को बोल रहा हूँ कि यू पे मे ₹2,00,000 और मैं आपके खिलाफ पुलिस में कंप्लेंट नहीं करूंगा, तो ये क्रिमिनल एक्टिविटी है. यहाँ पे अगर आप ऐसा करते हो या फिर आपको मिस्टर एक्स ने ₹2,00,000 ऑफर किए और बोला कि आप कोर्ट में मत जाओ और ये ₹2,00,000 लो, आप मेरे खिलाफ गवाही मत दो, पुलिस में कंप्लेंट मत करो, तो सच काइंड ऑफ एन एक्टिविटी इज कॉल्ड एज अ स्टिफलिंग प्रोसिक्यूशन. तो ये चीजें आप आपस में सुलझा नहीं सकते. या मेरे यहाँ किसी ने चोरी किया और मैंने चोर को पकड़ लिया और वो चोर बोल रहा है कि मैंने जो आपका सामान लिया है वो आपको वापस देता हूँ और मैं बाजू से जो चुराया वो भी आपको दे देता हूँ, आप मेरे खिलाफ मत जाओ, तो आपने बोला ठीक है फाइन, तो आप ऐसा नहीं कर सकते हो. तो ये चीजों के बारे में आप आपस में सुलझा नहीं सकते हो, अगर करते हो तो दैट इज कॉल्ड एज अ स्टिफलिंग प्रोसिक्यूशन. लेकिन देर आर सर्टन कंपाउंडेबल ऑफेंस. कंपाउंडेबल ऑफेंस का मीनिंग क्या है कि कुछ चीजों में आप अगर आपस में सुलझा कर लेते हो
डिस्प्यूट सॉल्व कर लेते हो एंड यू एग्री दैट ठीक है हम कोर्ट में नहीं जाएंगे या फिर कंप्लेंट नहीं करेंगे, तो ऐसे कंपाउंडेबल ऑफेंस की अगर आप आपके बीच में डिस्प्यूट सॉल्व कर लेते हो तो डेट विल नॉट बी कॉल्ड एज एन अपोज टू पब्लिक पॉलिसी, इट इज अलाउड बाय लॉ। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैंने पदम सर की गाड़ी को पीछे से ठोक दिया और वो गाड़ी का बड़ा नुकसान हो गया और पदम सर आग बबूला हो गए, तो मैंने सर को बोला प्लीज काम डाउन, आपका जो भी नुकसान हुआ है वो मैं आपको पूरा करके दूंगा, आप गैरेज में आपकी गाड़ी लेके चलो और जितना भी आपका रिपेयर का खर्चा या फिर किसी पार्ट को चेंज करना है तो आई एम गोइंग टू डू दैट एंड आई एम गोइंग टू बेयर एंटायर एक्सपेंसेस। सर ने बोला ठीक है गैरेज में चलो, गैरेज में गए, गैरेज वाले ने बोला कि इतने पार्ट्स चेंज करने पड़ेंगे और इसका 5,000 रुपीज एक्सपेंसेस आएगा। मैंने अपने पॉकेट से 5,000 रुपीज निकाले और उस गैरेज वाले को दिए, गैरेज वाले ने सर की गाड़ी सुधार दी। तो यहां पे वी आर सॉल्विंग द डिस्प्यूट बिटवीन, तो सच काइंड ऑफ एन ऑफेंस विल बी कॉल्ड एज अ कंपाउंडेबल ऑफेंस। तो इस चीज को यू कैन नॉट कॉल इट एज एन अपोज टू पब्लिक पॉलिसी, दीज आर द वैलिड एग्रीमेंट। या किसी में झगड़ा हो गया लेकिन क्रिमिनल एक्ट नहीं हुआ, झगड़ा हो गया और फाइनेंशियली झगड़ा है, फाइनेंशियली झगड़ों को आपने सुलझा लिया है और आपने कोर्ट में केस फाइल नहीं किया, तो ऐसा चलेगा, वो अपोज टू पब्लिक पॉलिसी नहीं माना जाएगा। व्हाट इट हैज बीन गिवन, इट इज वेल सेटल लॉ दैट इफ अ पर्सन हैज कमिटेड अ क्राइम ही मस्ट बी पनिश, हेंस एनी एग्रीमेंट विच सीक्स टू प्रिवेंट द प्रोसिक्यूशन ऑफ अ गिल्टी पार्टी इज अपोज टू पब्लिक पॉलिसी एंड इज वॉइड एज नो वन कैन बी अलाउड टू मेक अ ट्रेड ऑफ अ फेलनी। ट्रेड ऑफ अ फेलनी का मीनिंग क्या है, फेलनी यानी अपराध करते जाना, कोई इलीगल एक्टिविटी करते जाना, वो ट्रेड, ट्रेड यानी वही मेरा काम है, तो ऐसा किसी को अलाउ नहीं कर सकते। यू कैन नॉट आई मीन अलाउ टू कैरी ऑन अ ट्रेड ऑफ अ फेलनी, फेलनी का मीनिंग है घोर अपराध, यू कैन कॉल इट एज अ वो क्रिमिनल एक्टिविटी करते जा रहा है और आप उसके खिलाफ कुछ भी नहीं कर रहे हो, तो ऐसा अलाउड नहीं हो सकता। ए प्रोमिसेस टू बी टू ड्रॉप अ प्रोसिक्यूशन विच ही हैज इंस्टीट्यूटेड अगेंस्ट बी फॉर अ रॉबरी एंड बी प्रोमिसेस टू रिस्टोर द वैल्यू ऑफ द थिंग टेकन, द एग्रीमेंट इज वॉइड एंड इट्स ऑब्जेक्ट इज अनलॉफुल। यहाँ पे हो क्या रहा है, ए ने बी को बोला कि मैं आपके खिलाफ जो भी प्रोसिक्यूशन मैंने फाइल किया है या नहीं किया है मैं उसको ड्रॉप कर दूंगा, विदड्रॉ कर लूंगा, आपने जो चोरी का माल चोरी किया है वो माल मुझे दे दो, तो आप ऐसा नहीं कर सकते हो। ये जो ऑफेंस है नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंस है, आप इसको खुद बीच में सुलझा नहीं सकते, इसको कोर्ट ही डिसाइड करेगा। नहीं तो क्या होगा कि वो बी आपका तो पैसा वापस दे देगा लेकिन फिर वो एक्टिविटी करेगा किसी और के वहां, आपके आना है करके किसी और के वहां करेगा, तो ऐसा आप डिसाइड नहीं कर सकते, इट विल बी डिसाइडेड बाय कोर्ट। फर्दर व्हाट इट सेज, कॉम्प्रोमाइज ऑफ अ पब्लिक ऑफेंस इज इलीगल, इट इज ऑब्वियस दैट सच अ कोर्स इज अलाउड टू बी अडॉप्टेड एन एग्रीमेंट made between the parties based solely on the consideration of stifling criminal prosecution as sustained, the basic purpose of criminal law would be defeated। यानी अगर लोग आपस में ही सुलझाने लग जाए ऐसी क्रिमिनल एक्ट को, तो क्रिमिनल लॉ का बनाने का कोई मीनिंग ही नहीं निकलेगा, तो ऐसा आप नहीं कर सकते। However, under the Indian Criminal Procedure Code, there are certain compoundable offences. एग्जाम्पल एसॉल्ट, एसॉल्ट यानी किसी का आपने थप्पड़ मार दिया या फिर आपसे किसी का फाइनेंशियली लॉस हो गया, विच कैन बी कॉम्प्रोमाइज एंड एग्रीमेंट फॉर द कॉम्प्रोमाइज ऑफ सच ऑफेंस आर वैलिड। कंपाउंडेबल ऑफेंस आर दोज ऑफेंसेज वेयर द कंप्लेनेंट, वन हु हैज फाइल्ड द केस दैट इज अ विक्टिम, एंटर इनटू कॉम्प्रोमाइज एंड एग्रीज टू हैव द चार्जेस ड्रॉप अगेंस्ट द एक्यूज। तो कंपाउंडेबल ऑफेंस में आप डिस्प्यूट को मिलजुल के सुलझा सकते हो, जैसे कि कोई टेनेंट होता है, कोई लैंडलॉर्ड होता है, टेनेंट घर खाली नहीं कर रहा है तो आप उसके खिलाफ सिविल केस फाइल करते हो, लेकिन फिर आप सोचते हो कि ये कोर्ट में केस बहुत लंबा खिंचाएगा, तो आप टेनेंट से खुद मिलते हो और बोलते बता भाई तेरी क्या व्हाट इज योर विश, हाउ यू आर गोइंग टू वेकेंट माय हाउस। तो ही सेज दैट के मुझे दूसरा घर लेना पड़ेगा, मेरे पास पैसा नहीं है, आप मुझे 3 लाख रुपए दे दो, मैं आपका घर खाली कर देता हूँ। तो यहाँ पे दिस इज अ म्यूचुअल कॉम्प्रोमाइज यू हैव डन, तो दिस कैन नॉट बी कॉल्ड एज एन अपोज टू पब्लिक पॉलिसी और अपोज टू लॉ।
एग्रीज टू सेल सर्टन लैंड टू बी इन कंसिडरेशन ऑफ बी एब्सटेनिंग फ्रॉम टेकिंग एनी क्रिमिनल प्रोसीडिंग अगेंस्ट ए विथ रिस्पेक्ट टू एन ऑफेंस विच इज कंपाउंडेबल, विच इज कंपाउंडेबल. द एग्रीमेंट इज नॉट अपोज टू पब्लिक पॉलिसी एंड अ वैलिड एग्रीमेंट. तो कंपाउंडेबल एंड नॉन कंपाउंडेबल की देर इज अ लिस्ट, आई डोंट वॉन्ट टू गो इन डिटेल. इफ यू आर सो ईगर टू नो अबाउट कंपाउंडेबल तो यू कैन गूगल कर सकते हैं, यू कैन फाइंड आउट वॉट आर कंपाउंडेबल और नॉन कंपाउंडेबल, और यू कैन रिफर द लॉ बुक. तो अगर वो ऑफेंस कंपाउंडेबल ऑफेंस के दायरे में आता है तो वो डिस्प्यूट आप मिलजुल के सुलझा सकते हो. देन अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ दिस अपोज टू पब्लिक पॉलिसी इज अ चैम्पाटी एंड अ मेंटेनेंस. नेक्स्ट टॉपिक इज मेंटेनेंस एंड अ चैम्पाटी. नाउ व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय मेंटेनेंस एंड चैम्पाटी. इज मेंटेनेंस का मीनिंग ये है कि सपोज आई विल ट्राई टू एक्सप्लेन विद द हेल्प ऑफ एन एग्जाम्पल. नाउ करण सर एंड पदम सर जिगरी दोस्त थे और उनकी ये जिगरियात देख के मुझे बहुत दुख होता है, यानी मुझे लगता है कि ये ऐसे जिगरी दोस्त कैसे हो सकते. तो हुआ क्या एक दिन के करण सर और पदम सर के बीच में कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो गया और मैंने ये देखा और मैंने सोचा कि यही मौका है इन लोगों के बीच में दरार क्रिएट करने का. तो मैंने पदम सर वैसे ही बहुत गुस्से के तेज, तो मैंने पदम सर को बोला कि सर करण सर आपके बारे में ऐसा सोच रहे हो, आप उनके खिलाफ केस फाइल कर दो. यानी यहाँ पे हो क्या रहा है, यू कैन अंडरस्टैंड दैट कि ये करण सर और पदम सर जो खुद के डिस्प्यूट डिफरेंसेस सॉल्व कर सकते हैं, उसके बीच में मैं, जैसा अपन बोलते हैं आग में तेल डालने का काम, तो दैट इज अ मेंटेनेंस. तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, मैं पदम सर को लिटिगेशन कोर्ट में केस फाइल करने के लिए प्रमोट कर रहा हूं. मैं उनको बोल रहा हूं कि आप कैसे बर्दाश्त कर सकते हो, आपका ये इंसल्ट आप कैसे बर्दाश्त कर रहे हो, यू फाइल अ केस अगेंस्ट करण सर. तो ये क्या हो रहा है कि मैं किसी को लिटिगेशन फाइल करने के लिए प्रमोट कर रहा हूं जिसमें मेरा कोई भी इंटरेस्ट नहीं है. मेरा सिर्फ ये इंटरेस्ट है कि उन दोनों के बीच में किसी भी तरीके का डिस्प्यूट डिफरेंसेस क्रिएट हो जाए, तो उसे बोला जाता है मेंटेनेंस. यहां पे मेंटेनेंस का मीनिंग क्या है कि किसी को सपोर्ट करना. अब पदम सर ने बोला ठीक है मैं केस फाइल करता हूं, लेकिन केस फाइल करने के लिए मेरे पास पैसा नहीं है, क्योंकि केस फाइल करने के लिए आपको पैसा लगेगा कोर्ट के अंदर. यू हैव टू पे द स्टैम्प ड्यूटी, लीगल चार्जेस आपको पे करने हैं, लॉयर को पेमेंट देना है. तो मैंने बोला क्योंकि मुझे तो ये चाहिए कि वो केस फाइल करे, तो मैंने पदम सर को बोला आप क्यों, व्हाई यू आर टेकिंग एनी टेंशन, मैं हूं ना, मैं आपको फाइनेंशियली सपोर्ट करूंगा. तो मैं उनको फाइनेंशियली सपोर्ट कर रहा हूं, एंड व्हाट इज माय ऑब्जेक्टिव, आई एम ट्राइंग टू प्रमोट हिम टू फाइल अ लिटिगेशन. तो सच अ काइंड ऑफ एन एक्टिविटी विल बी कॉल्ड एज अ मेंटेनेंस. तो ऐसी एक्टिविटी को बोला गया है अपोज टू पब्लिक पॉलिसी, आप ऐसा नहीं कर सकते हो. क्लियर विद दैट, यू कैन नॉट कैरी आउट विद सच काइंड ऑफ एन एक्टिविटी. अगर आप ऐसा करते हो तो दैट विल बी अ मेंटेनेंस अपोज टू पब्लिक पॉलिसी. सेकेंड वन इज अ चैम्पाटी. चैम्पाटी का मीनिंग क्या है कि चैम्पाटी इज वॉट, के किसी को केस फाइल करना है, आप उसको फाइनेंशियली सपोर्ट कर रहे हो विथ अ इंटेंशन दैट के वो केस में से अगर वो केस जीतता है और उसमें से जो भी विनिंग अमाउंट मिलेगा उसमें से आप शेयर करोगे, यू आर गोइंग टू टेक दैट पर्टिकुलर अमाउंट. एग्जांपल, कोई पर्टिकुलर फार्मर है जिसका पर्टिकुलर लैंड एक गवर्नमेंट ने कंपलसरी एक्विजिशन में एक्वायर कर लिया, जैसे कि कोई रोड का एक्सटेंशन हो रहा है और उस एक्सटेंशन के बीच में किसी एक्स फार्मर का लैंड आ रहा है और वो लैंड को गवर्नमेंट ने एक्वायर कर लिया है फॉर द पर्पस ऑफ रोड एक्सटेंशन, और गवर्नमेंट उसको एक पर्टिकुलर अमाउंट दे रहा है. फॉर एग्जांपल, गवर्नमेंट ने उसको 5 लाख रुपए दिया. नाउ व्हाट आई से कि मैंने वो फार्मर को बोला कि इस लैंड का वैल्यू जो है वो 20 लाख रुपीज है और गवर्नमेंट ने आपको 5 लाख रुपए दिया है, तो आप गवर्नमेंट के खिलाफ केस फाइल करो, मैं आपको पैसा दूंगा फॉर द पर्पस ऑफ फाइलिंग द केस, और लेकिन मेरी एक कंडीशन है
कि जो भी पैसा गवर्नमेंट आपको देगा, जैसे कि मैंने आपको बोला कि आपको 20 लाख रुपए मिलना चाहिए लेकिन 5 लाख रुपए मिले, आपको और 15 लाख रुपए गवर्नमेंट से मिलना चाहिए, तो वो फार्मर बोलता है मेरे पास कुछ भी नहीं है केस फाइल करने को। तो मैं बोल रहा हूं कि मैं आपको पैसा देता हूं, यू फाइल अ केस, जो भी पैसा आप जीतोगे उसमें से 50% मुझे दोगे, बराबर। तो इसका मीनिंग क्या है कि मैं किसी को सपोर्ट कर रहा हूं विथ अ गैम्बलिंग नेचर, मैं पैसा लगा रहा हूं पैसा कमाने के लिए, तो दिस इज कॉल्ड एज अ चैम्पाटी, ये भी अलाउड नहीं है, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज एन अपोज टू पब्लिक पॉलिसी। लेकिन अगर मेरा इंटरेस्ट इज प्योरली टू सपोर्ट, मैं उस फार्मा को सपोर्ट करना चाहता हूं और मैं उसको बोलता हूं कि केस फाइल करने के लिए पैसा कितना लगेगा, वो बोलता है 1 लाख रुपए लग रहा है साहब केस फाइल करने के लिए, तो मैं उसे बोलता हूं ठीक है मैं 1 लाख रुपए आपको देता हूं, यू जस्ट गिव मी द इंटरेस्ट एट द रेट ऑफ 12% ऑन दिस 1 लाख, जितना भी आप ये 1 लाख रुपए यूज करो केस फाइल करो, आपको अगर 6 महीने बाद जजमेंट आता है तो यू जस्ट गिव मी माय 1 लाख टुगेदर विद द इंटरेस्ट एट द रेट ऑफ 12% पर एनम। तो दिस इज आई वांट टू हेल्प हिम आउट, यहां पे मेरा कोई गैम्बलिंग नेचर नहीं है, गैम्बलिंग पर्पस के लिए मैं पैसा नहीं लगा रहा हूं, तो यहां पे ये अलाउड रहेगा, इट विल नॉट बी कॉल्ड एज एन अपोज टू पब्लिक पॉलिसी। तो आई होप यू हैव अंडरस्टूड अ डिफरेंस बिटवीन मेंटेनेंस एंड चैम्पाटी। मेंटेनेंस इज के अगर आप किसी को लिटिगेशन फाइल करने के लिए प्रमोट कर रहे हो, उस लिटिगेशन में आपका कोई इंटरेस्ट नहीं है फिर भी सपोर्ट कर रहे हो, एंड ऑब्जेक्टिव इज टू क्रिएट अ डिस्प्यूट। और चैम्पाटी का मीनिंग है कि अगर आप पैसा लगा रहे हो विद द ऑब्जेक्ट ऑफ गैम्बलिंग, आप पैसा लगा रहे हो पैसा कमाने के लिए, तो दिस इज कॉल्ड एज अ चैम्पाटी। बोथ दिस थिंग्स आर नॉट अलाउड इन इंडिया, इट इज कॉल्ड एज अपोज टू पब्लिक पॉलिसी। हाउएवर अगर आप उसको सपोर्ट करने के नेचर से पैसा दे रहे हो तो इट इज अलाउड। लेकिन अंडर इंग्लिश लॉ इंग्लैंड के अंदर ये दोनों भी, आप सपोर्ट करने के लिए दे रहे हो वॉट एवर इज अ रीजन, चैम्पाटी एंड मेंटेनेंस आर नॉट अलाउड अंडर इंग्लिश लॉ। तो व्हाट इट सेज, मेंटेनेंस इज एन एग्रीमेंट वेयर बाय वन पार्टी हैविंग नो इंटरेस्ट इन अ सूट एग्रीज टू असिस्ट अनदर टू मेंटेन अ सूट। फॉर एग्जाम्पल, एक्स प्रोमिसेस टू पे वाई ₹5,000 इफ वाई फाइल्स अ सूट अगेंस्ट जेड। जैसे कि मैंने पदम सर को ₹5,000 देने का प्रोमिस किया है, अगर वो करण सर के खिलाफ केस फाइल करता है तो ये गलत है। दिस इज मेंटेनेंस एग्रीमेंट, इट इज लाइक प्रमोशन ऑफ फाइलिंग अ सूट अगेंस्ट अनदर। चैम्पाटी इज एन एग्रीमेंट वेयर बाय अ पर्सन एग्रीज टू असिस्ट अनदर इन लिटिगेशन इन एक्सचेंज ऑफ ए प्रोमिस टू हैंड ओवर अ पोर्शन ऑफ द प्रोसीड ऑफ द एक्शन। इट इज एग्रीमेंट वेयर बाय वन पार्टी एग्रीज टू असिस्ट अनदर इन रिकवरिंग द प्रॉपर्टी और मनी एंड इन टर्न टू शेयर इन द प्रोसीड ऑफ द एक्शन। दस इन बोथ द केसेस Thus, in both the cases, financial and professional assistance is provided with a view to assisting another person in litigation. But in case of Champati, the party is helping in litigation, also shares in the gains of litigation. Litigation ka meaning a case, suit. In addition to interest on money advance or fees for professional service, under the English law, both maintenance and Champati are absolutely void. So these are the things under Champati and maintenance. Now example what they have given, where 75 paisa in a rupee was agreed as the share of the financier out of the property recovered, it was held that the agreement was unreasonable and hence void. However, the plaintiff was awarded the expenses legitimately incurred by him with interest. That means, जैसे कि मैंने फार्मर का एग्जाम्पल दिया, मैं बोल रहा हूँ कि मैं पैसा दूंगा लेकिन जितना भी आपको गवर्नमेंट से पैसा बाद में मिलेगा उसका 75% आपको मुझे देना पड़ेगा। तो ये हेल्पिंग नेचर से आपने नहीं किया है, बल्कि आप पैसा लगा रहे हो एज अ लॉटरी कि आपको उसमें ज़्यादा पैसा मिलने वाला है, तो ये केस कोर्ट में स्टैंड नहीं होगा। हालांकि कोर्ट आपको बोल सकता है कि आपने जितना पैसा लगाया और मार्केट के हिसाब से जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट है उतना आपको मिल सकता है, लेकिन ऐसा अनरीजनेबल अमाउंट अगर आप पैसा लगा रहे हो विथ अर्निंग एन अनरीजनेबल अमाउंट, तो दिस इज नॉट अलाउड। An agreement by a client to pay his lawyer according to the result of the case was held opposed to public policy and void. It's been against the professional code of conduct. Fine. Next topic is under this is next case is
ट्रैफिक इन पब्लिक ऑफिसेस, ट्रैफिक इन पब्लिक ऑफिसेस का मीनिंग क्या है कि आप कोई गवर्नमेंट जॉब पैसा खिला के लेने की कोशिश कर रहे हो, या फिर कोई गवर्नमेंट सीट पे बैठा है, आप उसको पैसा खिला रहे हो और आप उसको बोल रहे हो कि आप रिटायर्ड हो जाओ और वो जॉब मुझे दे दो। गवर्नमेंट ऑफिसेज में आपको जॉब कैसा लगता है? ऑन द बेसिस ऑफ मेरिट आप एग्जाम देते हो। एग्जाम्स के साथ साथ देर आर सर्टन इंटरव्यूज विच यू हैव टू पास आउट दोज इंटरव्यू टुगेदर विद द एग्जाम एंड देन यू आर सिलेक्टेड फॉर अ पर्टिकुलर पोस्ट। यू कैन नॉट बी अपॉइंटेड इन अ गवर्नमेंट ऑफिसेज। पब्लिक ऑफिसेज का मीनिंग है गवर्नमेंट ऑफिसेज। यू कैन नॉट बी अपॉइंटेड इन अ गवर्नमेंट और अ पब्लिक ऑफिसेज बाई पेइंग अमाउंट कि 2 लाख रुपये ले लो, इस सीट मुझे दे दो। अगर आप ऐसा करते हो, आप पैसा दे के सीट लेने की कोशिश कर रहे हो, तो दैट इज कॉल्ड एज एन अपोज टू पब्लिक पॉलिसी। जैसा आपने किसी बंदे को 2 लाख रुपये दिए और बोला कि ये पर्टिकुलर डिपार्टमेंट, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में आप मुझे जॉब दिलवा दो, उसने आपसे 2 लाख रुपये लिए, 2 लाख रुपये खा गया, क्या आप उससे 2 लाख रुपीज़ रिकवर कर सकते हो? आंसर इज नो, बिकॉज द एग्रीमेंट इज अपोज टू पब्लिक पॉलिसी एंड वॉइड। वॉट इट्स इज एग्रीमेंट फॉर सेल और ट्रांसफर ऑफ पब्लिक ऑफिसेज फॉर अपॉइंटमेंट टू पब्लिक ऑफिसेज इन कंसिडरेशन ऑफ मनी आर इलीगल बींग अपोज टू पब्लिक पॉलिसी। सच एग्रीमेंट इफ इन्फोर्स वुड लीड टू इनएफिशियंसी एंड करप्शन इन पब्लिक लाइफ। ए प्रोमिसेज टू ऑप्टेन बी एन एम्प्लॉयमेंट इन पब्लिक सर्विस एंड बी प्रोमिसेज टू पे 1 लाख टू ए, द एग्रीमेंट इज वॉइड एंड द कंसिडरेशन फॉर इट इज अनलॉफुल। सेकेंड, A promises to pay money to a public servant to induce him to retire and make way for the appointment of the promiser is void। यानी आप उसको बोल रहे हो कि तू काम कर रहा है तो ये मैं पैसा देता हूँ, तू रिटायर्ड हो जा एंड गिव योर जॉब टू मी, तो इट इज नॉट अलाउड। नेक्स्ट वाइज एग्रीमेंट क्रिएटिंग अपोज टू ड्यूटी। एग्रीमेंट क्रिएटिंग अपोज टू ड्यूटी। एग्रीमेंट क्रिएटिंग एन इंटरेस्ट अपोज टू ड्यूटी। इंटरेस्ट अपोज टू ड्यूटी का मीनिंग क्या है कि आप जिस चीज की आपको सैलरी मिल रहा है, वो सैलरी तो मिल ही रहा है, लेकिन आपका ड्यूटी परफॉर्म करने के अलावा, आप ड्यूटी ना परफॉर्म करते हुए आपके खुद के फायदे के बारे में सोच रहे हो, तो दैट इज कॉल्ड एज एन इंटरेस्ट अगेंस्ट ड्यूटी। इंटरेस्ट यानी आपका फायदा, ड्यूटी यानी जो आपको ड्यूटी दी गई है, जो आपको काम दिया गया है, डेलिजेंसी दी गई है, वो छोड़ के आप आपके फायदे के बारे में सोच रहे हो। जैसे कि अगर कोई पर्टिकुलर पब्लिक ऑफिसर है, पुलिस ऑफिसर है, उसका काम है, उसका लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने का काम है, तो उस काम के लिए उसको ऑलरेडी गवर्नमेंट सैलरी देता है, लेकिन आप उसको एक्स्ट्रा पैसा दे रहे हो, आप उसको कोई ब्राइब दे रहे हो एंड यू वांट हिम टू कैरी आउट सर्टन ड्यूटी विच इज ऑलरेडी दोज ड्यूटी टू अलॉटेड बाय द गवर्नमेंट टू बी कैरीड आउट, तो ऐसा नहीं चलेगा। आप अगर वो पर्टिकुलर पर्सन उसके फायदे के बारे में सोच रहा है रादर देन हिज ड्यूटी, तो ऐसा विल दिस पर्टिकुलर एक्ट विल बी कॉल्ड एज एन अपोज टू पब्लिक पॉलिसी। व्हाट इट हैज बीन सेड, विल ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस विद द हेल्प ऑफ एग्जांपल। एन एग्रीमेंट विच टेंड्स टू क्रिएट अ कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन इंटरेस्ट एंड ड्यूटी इज इलीगल एंड वॉइड ऑन द ग्राउंड दैट इट इज अपोज टू पब्लिक पॉलिसी। एग्जाम्पल, A agrees to pay B the lieutenant colonel in the army ₹5,000 if he will assist his brother to desert the army. The object of the agreement is opposed to public policy and hence the agreement is void and illegal। yani aap yahan pe kisi lieutenant colonel that means kisi आर्मी ऑफिसर को पैसा दे रहे हो और उसको बोल रहे हो कि आप मेरे भाई को आर्मी से निकालने में मेरी मदद करो, तो दिस इज कॉल्ड एज जो उसका वो पर्टिकुलर काम नहीं है। उसने आर्मी में जितने भी लोग हैं उनको अपना ड्यूटी परफॉर्म करने के लिए प्रमोट करना चाहिए, लेकिन ये लेफ्टिनेंट कर्नल क्या कर रहा है, किसी से पैसा लेके यानी अपने फायदे के बारे में सोच रहा है रादर देन, उसका ड्यूटी ये नहीं है। व्हाट इज हिज ड्यूटी? टू मेंटेन अ प्रॉपर डेकोरम इन द आर्मी सो दैट देर हैज टू बी अ प्रॉपर डिसिप्लिन। लेकिन यहाँ पे किसी से वो पैसा लेके किसी को
गलत काम करने के लिए प्रमोट कर रहा है तो ऐसा नहीं चलेगा, इट विल बी कॉल्ड एज एन अपोज टू पब्लिक पॉलिसी। सेकेंड वन, एन एग्रीमेंट बाय एन एजेंट टू रिसीव विदाउट हिज प्रिंसिपल कंसेंट कॉम्पेंसेशन फ्रॉम अनदर परफॉर्मेंस ऑफ हिज एजेंसी इज इनवैलिड। दैट मीन्स एजेंट और प्रिंसिपल, एजेंट जो भी काम करेगा उसका अप्रूवल उसको उसके प्रिंसिपल से लेना है, क्योंकि प्रिंसिपल उस एजेंट को उसका सैलरी दे रहा है। अब यहाँ पे एजेंट अगर अपने फायदे के लिए कोई काम करता है जो प्रिंसिपल के इंटरेस्ट में नहीं है लेकिन एजेंट के इंटरेस्ट में है, तो ऐसा वो नहीं कर सकता है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, देर इज अ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट एंड ड्यूटी। दैट मीन्स वो एजेंट अपने फायदे के बारे में सोच रहा है, उसे किसके फायदे के बारे में सोचना है उसके प्रिंसिपल, क्योंकि प्रिंसिपल उसको पेमेंट दे रहा है। जैसा एम्प्लॉयर एंड एम्प्लॉई है, तो एम्प्लॉय ने कोई भी काम अपने एम्प्लॉयर के फायदे के लिए सोचना है, ना कि उसके खुद के फायदे के लिए, क्योंकि वो एम्प्लॉयर के लिए काम कर रहा है। जैसे कि अगर कोई मेडिकल शॉप है, वहां पे एक पर्टिकुलर सेल्समैन है, उस सेल्समैन को मैं बोल रहा हूं कि मैं तेरे को 1,000 रुपए देता हूं और ये सब दवाइयां मुझे फ्री ऑफ कॉस्ट तू निकाल के दे दे, अब तेरे मालिक को क्या मालूम पड़ रहा है। तो दिस विल बी कॉल्ड एज एन इंटरेस्ट अगेंस्ट ऑब्लिगेशन और इंटरेस्ट अगेंस्ट ड्यूटी। ए प्रॉमिस, अ प्रॉमिस बाय अ ट्रस्टी टू डू समथिंग इन वायोलेशन ऑफ ड्यूटी इज अनलॉफुल। ट्रस्टी यानी जिसके ऊपर आप ट्रस्ट रख के ट्रस्ट बनाते हो, तो ट्रस्टी को कोई भी काम कौन सा करना है जो उसके बेनिफिशियरी के बेनिफिट के लिए हो, ना कि उसके खुद के फायदे के लिए हो। अगर वो खुद के फायदे के लिए पैसा लेके कोई काम करता है तो ये माना जाएगा इंटरेस्ट अगेंस्ट ऑब्लिगेशन और ड्यूटी। ए हु इज अ मैनेजर ऑफ द फर्म एग्रीज टू पास अ कॉन्ट्रैक्ट टू एक्स इफ एक्स पेज ₹20,000 प्राइवेटली, दिस एग्रीमेंट इज वॉइड। टू ऑल दिस विल बी कॉल्ड एज एन अपोज टू पब्लिक पॉलिसी। नेक्स्ट वन इज मैरिज ब्रोकरेज एग्रीमेंट। मैरिज ब्रोकरेज एग्रीमेंट का मीनिंग क्या है, कि आप किसी को पैसा दे रहे हो वाइफ या हस्बैंड लेने के। फॉर एग्जांपल, आई एम अ मेल मेंबर और मुझे एक वाइफ चाहिए, तो मैं किसी को पैसा खिला के वाइफ परचेस कर रहा हूँ, या फिर वाइफ है लड़की है तो वो पैसा खिला के कोई हस्बैंड को परचेस कर रहा है। यू मे नॉट बी अवेयर ऑफ ऑल दिस एक्टिविटी, बट इन नॉर्थ जनरली दिस एक्टिविटीज आर कैरिड ऑन, क्योंकि वहाँ पे लड़की नहीं मिलती है, तो वो लोग क्या करते हैं, किसी मिडल मैन को पैसा खिलाते और बोलते हैं कि हमको वाइफ ढूंढ के ला के दो, लड़की ढूंढ के ला के दो और ये पैसा लो और हम और मेरी शादी करवाओ। तो दिस इज कॉल्ड एज अ मैरिज ब्रोकरेज एग्रीमेंट। सच काइंड ऑफ एन एग्रीमेंट आर नॉट अलाउड, इट विल बी रिगार्ड एज अपोज टू पब्लिक पॉलिसी एंड विल बी वॉइड। जो मैट्रिमोनियल साइट्स है, जो इंटरनेट पे मैट्रिमोनियल साइट्स चलते हैं, जिसको आप रजिस्ट्रेशन करवाते हो, जो पर्सन रजिस्ट्रेशन करवाता है पैसा देता है, तो दोज साइट्स कैन नॉट बी कॉल एज एन अपोज टू पब्लिक पॉलिसी, क्योंकि वो लोग आपको वाइफ नहीं दिला रहे, वो सिर्फ आप जैसा चाहते हो वैसे आपके लिए जो आपका बिहाफ है वो ढूंढ के देते हैं, यानी आपके चॉइस। आप बोलते हो कि मुझे ऐसी लड़की चाहिए, ये प्रोफेशनल चाहिए, या फिर लड़की बोलती है कि मुझे ऐसा प्रोफेशनल बंदा चाहिए, तो वो आपके चॉइस के हिसाब से आपको वो सूट फाइल, वो जो भी आपको जितने जैसे आपके रिक्वायरमेंट है वैसा बंदा या बंदी आपको ढूंढ के देते हैं, और फिर आपको डिसाइड करना है कि उसके साथ आपको आपकी लाइफ आगे बढ़ाना है या नहीं बढ़ाना है, उसके साथ शादी करना है या नहीं करना है। ये सिर्फ मैट्रिमोनियल साइट का काम है, तो दोज मैट्रिमोनियल साइट कैन नॉट बी रिगार्डेड एज अगेंस्ट द लॉ। हावेवर कुछ मिडल मैन रहते हैं, ब्रोकर्स रहते हैं, जिसका यही काम है कि आपको लड़की नहीं मिल रही है, आप मुझे पैसा दो, मैं आपको आपकी शादी करवा के देता हूँ, लड़की ढूंढ के देता हूँ या लड़का ढूंढ के देता हूँ, तो ऐसा नहीं चलेगा, इसको माना जाएगा इलीगल अपोज टू पब्लिक पॉलिसी। व्हाट इट हैज बीन सेड, दीज आर द एग्रीमेंट फॉर द पेमेंट ऑफ मनी इन कंसिडरेशन ऑफ प्रोक्योरिंग फॉर अनदर इन मैरिज अ हस्बैंड और अ वाइफ, सच एग्रीमेंट आर इलीगल एंड वॉइड, हैज बीन कॉन्ट्ररी टू पब्लिक पॉलिसी। दस वेन अ पुरोहित was promised ₹2 lakh in consideration of procuring a wife for the defendant, the agreement was held invalid and the money could not be recovered. Why it could not be recovered? Because आपने किसी
पंडित को, पुरोहित को, ब्रोकर को पैसा दिया और बोला कि मुझे लड़की ढूंढ के लाके दो, मेरी शादी नहीं हो रही है। वो पंडित पैसा लेके भाग गया, आपने वो पंडित के खिलाफ केस फाइल किया, तो क्या आप पैसा रिकवर कर सकते हो? नहीं कर सकते हो, क्योंकि आपने जो पर्पस के लिए पैसा दिया था वही अनलॉफुल है, वही अपोज टू पब्लिक पॉलिसी है। नेक्स्ट वन इज सेल ऑफ पब्लिक ऑफिस इज सिमिलर टू ट्रैफिक इन अ पब्लिक ऑफिस विच वी हैव ऑलरेडी सीन। ट्रैफिक इन पब्लिक ऑफिस एंड सेल ऑफ पब्लिक ऑफिस इज वन एंड द सेम, के आप पैसा खिला रहे हो। सेल ऑफ पब्लिक ऑफिस, इसका मीनिंग ये नहीं है कि पब्लिक ऑफिस उठा के आपने बेच डाला। यहाँ पे मीनिंग है कि पैसा खिला के उस गवर्नमेंट ऑफिस में कोई जॉब लेना। या फिर यहाँ पे एक और चीज इंपॉर्टेंट कवर हो रही है कि कोई नेशनल अवार्ड है, उस नेशनल अवार्ड को करना चाहते हो, तो दैट इज कॉल्ड एज के जैसे कि पद्म विभूषण है, जो भी अवार्ड्स है, आप पैसा दे रहे हो एंड यू आर ट्राइंग टू ऑब्टेन दैट पर्टिकुलर अवार्ड फॉर यूरसेल्फ, तो दिस विल आल्सो फॉल अंडर द कैटेगरी ऑफ सेल ऑफ पब्लिक ऑफिसेस एंड इट विल बी वॉइड। व्हाट इट सेज, व्हाइल अपॉइंटिंग अ पर्सन टू सर्टन इंपॉर्टेंट एंड हाई पब्लिक ऑफिस, मेरिट अलोन शुड बी द क्राइटेरिया। मेरिट अलोन यानी ऑन द बेसिस ऑफ पासिंग ऑफ एग्जाम। Any attempt to influence or an agreement to influence anyone in this regard should be seen as an act opposed to public policy. Public policy also demand that there should be no money consideration, and if it is there, it could be opposed to public policy. This is for the reason presence of money consideration would convert the situation as sale of public office. Example, an agreement to pay money to public servant in order to induce him to retire from his office so that another person may secure the appointment is void, which we have already seen under traffic of public office. And second one, an agreement to procure a public recognition like Padma Vibhushan for reward is void. You are paying money and trying to obtain a national award, which is not correct, which is opposed to public policy. And the last one under this is एग्रीमेंट फॉर क्रिएशन ऑफ मोनोपोलिस। एग्रीमेंट फॉर क्रिएशन ऑफ मोनोपोलिस में क्या बोला गया है कि देर इज अ मोनोपोली रेस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिस एक्ट, दैट इज MRTP एक्ट, जिसमें बोला गया है कि आप किसी भी तरीके का मोनोपोली क्रिएट नहीं कर सकते हो, यानी आप किसी को बिजनेस करने नहीं दे रहे हो। जो बिजनेस आप कर रहे हो वही बिजनेस आप किसी और को नहीं करने दे रहे हो। एंड व्हाट इज एन ऑब्जेक्टिव, यू आर ट्राइंग टू क्रिएट अ मोनोपोली विद द ऑब्जेक्ट ऑफ सेलिंग योर प्रोडक्ट एट अ हायर रेट, बिकॉज इन अवर कंट्री कस्टमर इज रिगार्डेड एज अ किंग। तो यू हैव नेवर हर्ड दैट अ सेलर इज अ किंग, बिकॉज इट इज एन ओपन मार्केट, एवरी वन हैज अ राइट टू कैरी ऑन अ लॉफुल बिजनेस। इवन दो एक एरिया में 10 बिजनेसमैन है जो एक ही प्रोडक्ट बेच रहे हैं, तो फिर भी कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे ये चीज को प्रमोट किया गया है कि ज्यादा से ज्यादा लोग, अगर एक मार्केट पर्टिकुलर मार्केट है और एक ही चीज बेच रहे हैं, तो उसमें होगा क्या कि कस्टमर का वहां पे फायदा होना चाहिए, ना कि सेलर का। लेकिन अगर कोई सेलर मोनोपोली क्रिएट करने की कोशिश करता है, यानी एक एरिया में अगर वो बिजनेस कर रहा है और वही बिजनेस, वही प्रोडक्ट का बिजनेस कोई दूसरा पर्सन कैरियर करने आ रहा है, तो आप किसी तरीके से उसे रोक रहे हो, पैसा खिला के रोक रहे हो, गुंडों को लगा के रोक रहे हो, तो ऐसा आप नहीं कर सकते हो, ये माना जाएगा अपोज टू पब्लिक पॉलिसी। एग्रीमेंट हैविंग द हैविंग फॉर देयर ऑब्जेक्ट द एस्टेब्लिशमेंट ऑफ मोनोपोलीज आर अपोज टू पब्लिक पॉलिसी एंड देयरफॉर वॉइड। सो होप यू हैव अंडरस्टूड ऑल दिस पॉइंट, जस्ट विल रिवाइज वंस मोर कि इन सब चीजों में क्या दिया गया है अपोज टू पब्लिक पॉलिसी के अंदर। पहला पार्ट दिया गया है ट्रेडिंग विद एलन एनिमी, जो मैंने आपको बताया कि किसी कंट्री के साथ आपके कंट्री का वॉर अगर चालू है, तो उस कंट्री के बंदे के साथ, सिटीजन के साथ आप बिजनेस नहीं कर सकते हो, करते हो तो अपोज टू पब्लिक पॉलिसी। स्टिफलिंग प्रोसिक्यूशन यानी किसी को आप कोर्ट में जाने से रोकते हो, या फिर आप खुद सेटलमेंट कर लेते हो, तो दैट इज कॉल्ड एज अ स्टिफलिंग प्रोसिक्यूशन। तो सेटलमेंट कंपाउंडेबल ऑफेंस में हो सकता है, नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंस में नहीं हो सकता है। मेंटेनेंस एंड चैम्पार्टी, मेंटेनेंस एंड चैम्पार्टी, मेंटेनेंस का मीनिंग है कि अगर आप किसी को लिटिगेशन फाइल करने के लिए प्रमोट कर रहे हो और उस लिटिगेशन में आपका कोई इंटरेस्ट नहीं है, जैसे
आग में तेल डालने का काम कर रहे हो, आग में पानी डालने का काम करना चाहिए, लेकिन आप यहाँ पे आग में तेल डालने का काम कर रहे हो, उसको उचका रहे हो फॉर द पर्पज ऑफ फाइलिंग अ लिटिगेशन, तो ऐसा नहीं चलेगा। चंपाटी का मीनिंग है आप किसी को केस फाइल करने के लिए सपोर्ट कर रहे हो, लेकिन आपका सपोर्ट करने का जो ऑब्जेक्टिव है आप उससे पैसा कमाना चाहते हो, तो दैट इज कॉल्ड एज अ चंपाटी, ये भी अलाउड नहीं है। मैरिज ब्रोकरेज कॉन्ट्रैक्ट का मीनिंग है कि पैसा देके दुल्हन हासिल करना, लड़की हासिल करना फॉर द पर्पज ऑफ मैरिज, आप अगर पैसा देके ऐसा काम कर रहे हो तो ये नहीं चलेगा। एग्रीमेंट क्रिएटिंग मोनोपोलीज, अगर आप किसी भी तरीके का एग्रीमेंट कर रहे हो फॉर द पर्पज ऑफ क्रिएटिंग अ मोनोपोली सो दैट देर शुड नॉट बी अदर सेलर इन द मार्केट, यू शुड बी द अलोन किंग इन द मार्केट, तो ये भी नहीं चलेगा, इट विल बी रिगार्डेड एज अपोज टू पब्लिक पॉलिसी। सेल ऑफ पब्लिक ऑफिस ट्रैफिक इन पब्लिक ऑफिस, यू आर ट्राइंग टू ऑब्टेन अ जॉब इन अ गवर्नमेंट ऑफिस बाय पेइंग अ अमाउंट नॉट ऑन द बेसिस ऑफ योर मैरिट बट ऑन द बेसिस ऑफ ब्राइब, या फिर किसी नेशनल अवार्ड को आप पैसा देने के लिए हासिल पैसा देके हासिल कर रहे हो तो दिस इज आल्सो अगेंस्ट लॉ, इट विल आल्सो बी रिगार्डेड एज अपोज टू पब्लिक पॉलिसी। इंटरेस्ट अपोज टू ड्यूटी और इंटरेस्ट अगेंस्ट द ड्यूटी का मीनिंग क्या है कि आपकी ड्यूटीज छोड़ के आप आपके फायदे के बारे में सोच रहे हो, पैसा ले रहे हो, खुद का फायदा कर रहे हो, राधर देन जो आपको सैलरी पे कर रहा है उसके फायदे का छोड़ के आप खुद के फायदे के बारे में सोच रहे हो, तो ये भी नहीं चलेगा। इंटरफियरिंग विद द कोर्स ऑफ जस्टिस, किसी को जस्टिस करने से आप रोक रहे हो बाय पेइंग द अमाउंट, यहाँ पे वी हैव सीन कि किसी जज को पुलिस वाले को आप पैसा खिला रहे हो एंड यू आर ट्राइंग टू ऑब्टेन द जजमेंट इन योर फेवर, या फिर उस पुलिस वाले को आप आपके बिहाफ पे काम करने के लिए आपके फेवर में काम करने के लिए बोल रहे हो, तो ये भी नहीं चलेगा, ऑल दिस आर रिगार्डेड एज अपोज टू पब्लिक पॉलिसी। होप यू हैव अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट, very very important concept from the examination point of view, try to understand that, learn that, still if you have any doubt feel free to ping me, I'll solve your doubt, bye everyone.